KVM लैंड डेवलपर प्रेजेंट खुशहाल वाटिका। खुशहाल वाटिका उच्च स्तरीय सुविधाओं युक्त फार्म हाउस एवं फार्म लैंड बिलहरी मंडला रोड कोसम घाट जबलपुर। खुशहाल वाटिका पेंटी नाका से मात्र 10 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। खुशहाल वाटिका के आसपास के क्षेत्रों में कॉलोनियों एवं 5 स्टार होटलों का निर्माण प्रगति पर है। खुशहाल वाटिका के कवर्ड कैंपस में वेल डेवलप्ड गार्डन, लग्जरी इंटीरियर, सिक्योरिटी गार्ड, वाईफाई जोन कैंपस, किचन गार्डन एवं प्रत्येक फार्म हाउस में स्विमिंग पूल है। खुशहाल वाटिका आपको प्रदूषण मुक्त प्राकृतिक वातावरण में सुकून के पलों का एहसास कराएगी। आज खुशहाल वाटिका जैसे वेल डेवलप्ड फार्म लैंड या फार्म हाउस का मिलना संभव नहीं है। उच्च स्तरीय जीवन शैली के सपने को साकार करने के लिए संपर्क करें। KVM लैंड डेवलपर, साइट बिलहरी मंडला रोड कोसम घाट जबलपुर। ऑफिस मेशराम परिसर शारदा मंदिर रोड सैनिक कॉलोनी जबलपुर मध्य प्रदेश।